फ्रेंड्स, भारतीय फौज ने राजस्थान के मगरबी जिले जैसलमेर के पोखरान रेंज में एक्सरसाइज के दौरान 3 मिसाइल गलत फायर कर दिए। भारतीय नशरियाती इदारे इंडिया टुडे ने रिपोर्ट किया है कि फायरिंग की मशक पोखरान मैदान में हो रही थी कि इस दौरान जमीन से फिजा में मार करने वाले 3 मिसाइलों को गलती से फायर कर दिया गया। ये मिसाइल मुख्तलिफ देहातों में खेतों में जा गिरे। इन मिसाइलों के गिरने की वजह से जोरदार धमाके हुए, ताहम इनसे कोई जानी या माली नुकसान नहीं हुआ। इंडियन आर्मी की तरफ से इन 3 मिसाइलों के गलत चलने की वजह तकनीकी खराबी बताई गई है जो मशक के दौरान हुई थी। वाज़ेह है कि गुज़श्ता साल अगस्त में भारतीय हुकूमत ने गलती से ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल फायर करने पर 3 अफसरान को बरतरफ कर दिया था। ये एक ऐसा वाकया था जिसे 2 जोहरी हथियारों से लैस हरीफों ने तहम्मुल से संभाला था। ये मिसाइल पाकिस्तानी हदूद के अंदर जा गिरा था, ताहम इससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ था।